This conference will now be recorded. Good morning, everyone. Okay, so almost many of you are there. Ask Hazrat to join first so that we can start our today's session. Before starting our today's session, I just want to ask you guys, I hope you have gone through the example that we have covered yesterday. So any one of you have any sort of doubt regarding the one that we have covered? Am I audible, everyone? Yes, ma'am. Okay, fine. So those who have not done the project during the classes, but afterwards did it. So have you faced any difficulty? No, ma'am. Okay. Anyone else have any difficulty? Okay. So I hope the way or the thing that has been covered is well understandable by all. Yes or no? ऐसा कोई portion या ऐसा कुछ method या कुछ भी है क्या जो समझ में नहीं आया या और एक बार अगर हम उसको रिकैप्चुलेट करेंगे तो तुम लोग के लिए आसान होगा ऐसा कुछ है तो फिर बोलो फिर हम और एक बार उसको रिकैप कर देंगे So there is no reply from your side. हाँ बोलो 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 दोबारा से कर देते मैम अच्छा ठीक है अच्छा ठीक है हम as a whole एक बार recap करा देते I'm opening the project again. If you people want to open, you can open it. Otherwise, you can only view my screen to make understand and take a note if required. Sit with pen and paper. If required, take up the notes accordingly. And one thing, those who have not joined with its full name or email ID, means full name and email ID, I'll ask them please, please edit your name. Otherwise, your attendance cannot be counted up and we cannot recognize. So please edit your name and email ID properly. अच्छा इन द मीन टाइम मेरा प्रोजेक्ट लोड हो रहा है आई जस्ट वांट टू से वन थिंग यू गाइस लास्ट टू क्लासेस रिकॉर्डिंग एवरीवन हैव रिसीव्ड इट आई होप एवरीवन हैज गॉन थ्रू इट आल्सो ये जो लिंक शेयर हो रहा है ना हर एक क्लास का ये लिंक का वैलिडिटी बाय डिफॉल्ट रहते है 1 week सो इफ रिक्वायर्ड प्लीज स्किप द मींस स्किप इट डाउनलोडेड रिकॉर्डिंग को डाउनलोड करके रख लो अदरवाइज 1 week के बाद कोई अगर देखना चाहे तो उसको नहीं देख पाएगा लिंक विल एक्सपायर ऐसे मैसेज मिलेगा सो इफ रिक्वायर्ड प्लीज डाउनलोड द लिंक
I've sent yesterday's link as well as day before yesterday's. So please go through the links. If required, download it. I'm saying you repeatedly. If required, download it. Otherwise, the link will get expire after 1 week automatically. So mat bhulna download karna if required. So I think, yeah, so I'm starting with the design part. First of all, see, as I mentioned, this particular area, this particular area is basically represents a layout. Now, in case of designing, we have certain kinds of predefined classes that represents a layout. One of those classes is constraint layout. I repeat, there are different kinds of classes available in Android SDK which represents a layout. One of that class is a constraint layout, which I have shown you yesterday. So constraint layout, whenever we specify any layout, we have to specify the layout's dimension. That is the width and the height of each and everything. And in turn, layout can be represented in form of a view. So width and height represent the dimension. What's the dimension of width? I have stated it to be match parent, and also that of height to be match parent. But isme farak kya hai, what is the meaning of match parent? 100% hum log bolte hain 100%. So 100% ko agar hum log android ke jargon mein likhe to match parent ek means kya bole, ek unit hai jo already mention kiya hua hai Android SDK mein, Android ke classes mein. So that value only we are using over here to specify that we want this layout to occupy our screen of 100%. So that's why I want the layout to be filling up my entire screen. So using match parent for both height and width. Apart from that, I have used a context. This context attribute refer to the class, to the Java file, which is directly associated with this layout file, with this design file, better should say. So this design file, ye design file ke direct link kis Java file ka hai? Main activity bolkar jo Java file hai, us Java file ka direct link hai. So hum log idhar se iska direct link समझा दे रहे by specifying this particular attribute, that is context. Now, within this layout, we want to add some designs. I mean, we want to add some elements which will represent our user interface and will allow us to perform different type of task. Interface element, that is UI elements, basically referred in terms of views in Android, which is another component. So one of that component is text view. Just hum log web pages mein, HTML mein hum log label tag par hai. I hope you have used it before. Yes or no? Label tag, HTML. या जावा स्विंग किए तो उसमें भी लेबल टैग. सो दैट लेबल टैग क्या होते हैं? लेबल टैग को हम लोग यूजर से वो टैग को चेंज नहीं कर पाएंगे, वो टैग का वैल्यू को चेंज नहीं कर पाएंगे.
बट क्या कर सकते हैं हम लोग, कुछ ना कुछ लॉजिक लिखकर उसका टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं ऑब्वियसली. सो दैट्स व्हाई इधर एंड्रॉइड में वही लेबल टैग को मेंशन किया जाता है विद द एट्रीब्यूट नोन एज, सॉरी नॉट एट्रीब्यूट, विद अ टैग नोन एज टेक्स्ट व्यू. सो टेक्स्ट व्यू इज दैट पर्टिकुलर एट्रीब्यूट दैट आई एम यूजिंग ओवर हियर, और रादर आई हैव यूज्ड ओवर हियर टू मेंशन अ लेबल, टू मेंशन अ स्टैटिक टेक्स्ट फॉर द. So, how means what user? So, what are the attributes I'm having within this tech, within this text view? Within this text view, I'm having a ID. What is the ID attributes does? ID is that particular attribute which uniquely identifies each and every views. I repeat, ID is that particular attribute which uniquely identifies each and every views. So over here, I'm using the attribute which is ID. Next, ये जो text view होगा, ये जो label है, text view है, this also needs to occupy some space. How much space must be occupied by this? This is specifying by its width and height. I want this text view to fit its width and height automatically as per the content of this text view. That's why I'm mentioning it to be wrap content instead of match parent, because 100% मेरे को नहीं चाहिए. जितना इसका टेक्स्ट होगा, जितना लिखेंगे, कंटेंट लिखेंगे, उस हिसाब से ही हम साइजिंग करना चाहते हैं. सो फॉर दैट आई एम यूजिंग इट टू बी रैप कंटेंट इन बोथ द प्लेसेस, दैट इज विथ एंड हाइट. Next thing is the text. Via this text attribute, we are specifying the text that will be visible to the user. So I'm writing a hard-coded string over here. That's, hey, we are learning Android design, the simple one. Next, to color, give a color to this text, I'm using a text color attribute which is black. By default gray sort of ka hota hai, so proper black color ke liye hum black use kar rahe hain. Now ye black color kahan se aaya, kal hi bataya tum logo ko ki colors.xml file bolkar ek file hai jo ki values mein milte hain. उस values के अंदर जो colors.xml file है, उस colors.xml file में कुछ colors mention किया हुआ है, उसमें से black color का भी hexadecimal code mention किया हुआ है, जिसका नाम हम लोग ब्लैक की मींस ऑटोमेटिकली ब्लैक दिया हुआ है, तो उसी कलर को हम इधर रेफर कर रहे हैं. सो आफ्टर रेफरिंग टू दिस टेक्स्ट कलर, द नेक्स्ट थिंग दैट वी हैव डन इज दैट लिटिल बिट वी हैव इंक्रीज द साइज. बाय डिफॉल्ट साइजिंग इसका होता है, मान लो 12 या 14, मींस बेसिकली 12 ही होते हैं डिफॉल्ट साइज मान सकते हो. सो इंस्टेड ऑफ दैट डिफॉल्ट साइज, इफ आई वॉन्ट टू specify a size of my own, then we are going to use this attribute, that is text size. Isme hum 20 sp mention kar rahe. What is sp? Sp stands for scalar pixel. It is a unit which represents a scaling element, that is sp, scalar pixel. Since it is a text, textual मतलब text मतलब scaling element होते हैं, उसीलिए sp use करते हैं, dp use नहीं करते. और एक version होता है dp, means density independent pixel. शायद हम इधर use नहीं किए कहीं, but हम लोग आगे जाकर use करेंगे तब, और एक बार हम बता देंगे. फिर भी हम बोल दिए, दो unit basically हम लोग use करते हैं, sp and dp. पिक्सल डायरेक्टली यूज नहीं करते, क्योंकि पिक्सल का बोला जाता है पिक्सल ज्यादा स्पेसेस रहते हैं या कुछ, तो इसीलिए प्रॉपर स्पेसिंग या प्रॉपर यूनिट डेफिनेशन जैसे मीटर सेंटीमीटर हम लोग यूज करते हैं. सिमिलरली ओवर हियर वी यूज एसपी डीपी. एसपी टेक्सचुअल कुछ रहेगा तो एसपी यूज करेंगे, नॉन टेक्सचुअल रहते हैं तो हम लोग डीपी यूज करते हैं. सो ये टेक्सचुअल है तो इसीलिए हम लोग एसपी यूज कर रहे हैं. So these are the common attribute that I have used over here. Now, apart from this, since we are designing this particular or adding this view in the constraint layout, so what I did, I have mentioned its constraint. What is this constraint?
this structuring is basically I'm referring to be a constraint. This is called be to be a constraint. जिसमें हम लोग specify कर रहे हैं इसका what to say the tightening of this. So इसको mention is left to left, left side of the parent, right to right side of the parent, top to top side of the parent and bottom को दूसरा एक view लिए that is basically button. उस बटन के टॉप से इसके बॉटम कंस्ट्रेंट को मैप किए या कनेक्शन बनाए. तो इसीलिए ये लिखा हुआ है कंस्ट्रेंट बॉटम टू टॉप ऑफ बीटीएन क्लिक. ये बीटीएन क्लिक क्या है? इस बटन का अट्रीब्यूट. इस बटन का अट्रीब्यूट है बीटीएन क्लिक. आई मीन सॉरी आईडी है बीटीएन क्लिक. उसी आईडी से हम लोग समझा रहे हैं कि इसका जो टॉप है इस टॉप के साथ इसके बॉटम को मैचअप करो या कनेक्शन बनाओ. नेक्स्ट ऑटोमेटिकली ये सब पेरेंट के साथ. पेरेंट क्यों बोला जाते हैं? लेआउट इटसेल्फ मींस इसका चाइल्ड है तो इसीलिए इसको हम लोग पेरेंट बोल रहे हैं. सो बेसिकली दैट्स व्हाई इट्स बीन मेंशनड द अदर फोर साइड्स आर कनेक्टेड विद इट्स पेरेंट. नाउ कमिंग टू द बटन पार्ट. सो बटन में सिमिलरली ऑलरेडी सेड आईडी यूज किए हुए. आईडी के अलावा डायमेंशन स्पेसिफाई करने के लिए अगेन विथ एन हाइट यूज किए जिसको रैप कंटेंट ही हम रखे हुए. इसके नीचे स्पेस देने के लिए बटन के बाहर स्पेस देने के लिए बट इन अ सिंगल डायरेक्शन. व्हाट्स द डायरेक्शन? दैट इज बॉटम डायरेक्शन. कुछ स्पेस देने के लिए ये मार्जिन बॉटम यूज किया गया है. लेआउट अंडरस्कोर मार्जिन बॉटम यूज किया है जिसका वैल्यू है 200 डीपी. अभी बता रहे थे नॉन टेक्सुअल होते हैं तो हम लोग डीपी से रिप्रेजेंट करते हैं. सो दिस एरिया इज नॉट बिलोंगिंग टू एनी टेक्सुअल मैटर. दैट्स व्हाई आई एम स्पेसिफाइड ओवर योर डीपी. नेक्स्ट इस बटन में मींस यूजर को दिखाने के लिए कुछ टेक्स्ट चाहिए होगा. सो आई एम यूजिंग अ टेक्स्ट लाइक क्लिक मी जो हम लोग को दिख रहे इधर. नाउ बाकी का कनेक्शन किए लेफ्ट राइट एंड बॉटम. अब तुम लोग पूछ सकते हो टॉप का कनेक्शन ये तो ओपन है फिर भी कैसे चल गया है? इसीलिए चल गया है कि एक साइड से कनेक्शन बनाया गया है. सो ऐसा नहीं है कि दोनों साइड से कनेक्शन बनाने का जरूरत पड़ता है. किसी एक साइड से कनेक्शन बना दो तो उसका काम चल जाते हैं. सो दिस इज ऑल अबाउट द डिजाइन दैट वी हैव कवर्ड इन आवर लास्ट क्लास दैट इज यस्टरडे. क्लियर नाउ रिगार्डिंग द डिजाइन? और कोई डाउट या क्वेश्चन है, क्वेरी है रिगार्डिंग दिस एक्सएमएल वन? ओके, सो आई गेस देयर इज नो मोर क्वेरी. नाउ आई एम मूविंग टू द जावा. क्लास का नाम क्या है? मेन एक्टिविटी. एंड व्हाट इज एक्टिविटी? Activity is nothing but the screens that we have in our apps. In any of the app, in any of the mobile apps, we have different screens. Each and every screens is referred to as an activity, which is basically the building block. Now, ये तो एक Java simple Java class है. But एक Java class ये simple नहीं, एक activity के जैसा treat करे. ये बनाने के लिए क्या किए हुए? Extend किए हुए app compact activity. App compact activity is a parent class where all the features characteristics of activity has been mentioned. So over here it has been mentioning that is it's extending the app compact activity. So over here so ye extend kar liye. Now the next thing is that whenever it is extending a app compact activity it need to override a method which is known as onCreate method. क्यों? क्योंकि ये सबसे पहला method है जो execute होते हैं. कल ही तुम लोग को बता रहे थे कि life cycle, but detail में life cycle हम discuss नहीं किए. So today I am going to discuss on the activity life cycle stages. So over here onCreate is the method. अब कुछ इस ऑन क्रिएट में क्या लिखा हुआ है? फर्स्ट ऑफ ऑल ये कॉल कर रहे अपने पेरेंट क्लास के मेथड को
we are passing the instance some states, then iske saath ye java class ke saath which class is sorry which design file is directly referred or which layout is directly referred to this java class, it is mentioned via this method set content view, and hence the layout mentioned over here. Next to it, variables mentioned kiya gaya जिसके अगेंस्ट ये हम कुछ लॉजिक बनाना चाहते हैं. सो द वर्ड्स एट द वेरिएबल्स, वन इज बटन टाइप वेरिएबल, अनदर इज टेक्स्ट व्यू टाइप वेरिएबल, बिकॉज आई वांट टू चेंज द टेक्स्ट ऑफ द टेक्स्ट व्यू अपॉन द क्लिक ऑन द बटन. सो दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग टू इंस्टेंसेस ऑफ बटन एंड टेक्स्ट व्यू रेस्पेक्टिवली. नेक्स्ट, ऑलरेडी वी हैव added button in our design and a text view in our design. So again we are mentioning it here. So to make it to make this thing to be the same, there is no difference between the two, it's representing the XML's designs only. To specify that, we need to map over here the instance variables, the IDs. So we have specified the IDs over here against the view. Using that ID, we are referring or we are creating a relationship between our Java file and our XML file. How? Via the method known as find view by ID. Now, कल हम mention किए थे कि XML या resource, ये जो folder है rest folder, इस rest folder को represent किया जाते हैं via a Java class known as r.java. That's an inbuilt classes provided by Android SDK. So that inbuilt classes is containing these IDs and different other features also. So using that Java class, I'm referring to the ID enum within which I have the ID txt show for representing my text view and bt and click for representing my button. So in this way, I'm specifying, I'm mentioning the mapping between my XML file and my Java file. After this, once this has been done, the mapping has been completed, now we can write up our logic. So what the logic or what's the thing I want to do? I want to generate an event against the button click. So against, whenever we want to generate an event against a view, button is also a view, as I mentioned, against a view, we need to use a method known as set on click listener. So set on click listener wo particular method hai jo help karte hai hum log ko ek clicking event generate karne ke liye kisi view ke upar. So is button ke upar hum ek clicking event generate karna chahte hain. बट ये जो मेथड है, दिस मेथड रिक्वायर्स अ इंटरफेस. व्हाट्स दैट इंटरफेस? दैट इंटरफेस इज बेसिकली व्यू ऑन क्लिक लिसनर. ये एक एनोनिमस क्लास बोला जाता है. इस राइटिंग इन दिस फॉर्मेट इज बेसिकली नोन एज एनोनिमस क्लास. सो दिस एनोनिमस क्लास रिप्रेजेंटिंग ओवर हियर इज बीन रिप्रेजेंटेड ओवर हियर व्हिच इंक्लूड्स अ मेथड ऑन क्लिक, जिसको हम लोग डायरेक्टली इधर ओवरराइड कर दे रहे हैं. एंड इसी मेथड के अंदर वी आर राइटिंग अप आवर लॉजिक व्हिच नीड टू बी टेकन ओवर हियर, दैट इज सेटिंग अ न्यू टेक्स्ट इन द टेक्स्ट व्यू अगेंस्ट दिस बटन क्लिक. सो दिस इज ऑल अबाउट द सिंपल कोड दैट वी हैव कंप्लीटेड यस्टरडे. एंड दैट्स ऑल आवर द फर्स्ट वेरी फर्स्ट प्रोजेक्ट इज ऑल अबाउट. So it's clear now. Clear? Ya koi doubt hai?
fine. I hope there is no more doubt from anyone else. After any more doubts? After, am I audible? ओके व्हाटएवर सो मैम, और एक बार लेट्स एक्सप्लेन कीजिए ना मैम। ओके कौन सा पार्ट बोलो जो भी विच स्क्रीन पार्ट में प्रेजेंट है मैम। यस ये मैम। जावा क्लास जावा क्लास में हम दो वेरिएबल को डिफाइन किए जो कि एक बटन टाइप और एक टेक्स्ट व्यू टाइप है। इस बटन को डिक्लेयर करने के बाद ये इसको इनिशियलाइज करना पड़ेगा, इंस्टेंस बनाना पड़ेगा। अब उसका एक इंस्टेंस ऑलरेडी हम लोग डिजाइन में बना चुके हैं और उसको हम लोग नाम दे यूनिकली रेफर करने के लिए हम लोग ये आईडी अट्रीब्यूट लगाए हुए दोनों व्यूज में। उसी आईडी के थ्रू हम लोग क्या कर रहे हैं, इंस्टेंस को बना रहे, इंस्टेंस को इनिशिएट कर रहे इधर विद द हेल्प ऑफ द मेथड फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये सब आईडी को इधर रेफर कर दे रहे। इस आईडी को रेफर करने के बाद मतलब इस वेरिएबल्स को इनिशियलाइज करने के बाद क्या कर रहे हैं, लॉजिक लिखना है। क्या लॉजिक, हम चाहते हैं कि बटन पर क्लिक करने पर कुछ एक इवेंट हो। कैसा इवेंट हो, कि वो जो हम लोग का टेक्स्ट व्यू में जो हम लोग का डमी एक टेक्स्ट दिया हुआ है उस टेक्स्ट को हटाकर नया एक टेक्स्ट आए, ये करना चाहते हैं। तो इसीलिए बटन के ऊपर एक मेथड है जो व्यूज में अप्लाई होते हैं जिसके कारण हम लोग क्लिकिंग जो फैसिलिटीज है वो हम लोग पाते हैं। तो वो मेथड है सेट ऑन क्लिक लिसनर। सो इसी मेथड के थ्रू हम लोग का टास्क को कंप्लीट करना चाहते हैं, बट ये मेथड डायरेक्टली टास्क कंप्लीट करने नहीं देते क्योंकि इस मेथड को एक पैरामीटर चाहिए होते हैं जो कि है ऑन क्लिक टाइप। वो ऑन क्लिक पैरामीटर को यूज करने के लिए हम लोग एक एनोनिमस क्लास को इधर डिफाइन किए जो कि है व्यू डॉट ऑन क्लिक लिसनर के अंदर। व्यू एक इंटरफेस है और ऑन क्लिक लिसनर भी एक इंटरफेस है। सो इस ऑन क्लिक लिसनर को इस इंटरफेस को यूज करें क्योंकि इस इंटरफेस में ऑन क्लिक मेथड मेंशन किया है। तो इस इंटरफेस को यूज करने के लिए, कोई भी इंटरफेस को यूज करने के लिए तुम लोग को पता है हम लोग को एक जावा क्लास का जरूरत पड़ता है, बट हम लोग को अननेसेसरी एक जावा क्लास नहीं बनाने का कोई जरूरत नहीं पड़ा क्योंकि हम लोग एनोनिमस जो फॉर्मेट होते हैं इंटरफेस यूज करने का वो एनोनिमस क्लास फॉर्मेट हम लोग यूज कर रहे हैं। उसी फॉर्मेट को यूज करके हम ये लॉजिक लिख रहे हैं कि ये जो टेक्स्ट व्यू है इस टेक्स्ट व्यू के अंदर एक नया टेक्स्ट डालो, दैट इज हुरे वी डिड इट। उस टेक्स्ट को डालने के लिए सेट टेक्स्ट जो मेथड है उस मेथड को यूज कर रहे हैं एंड थ्रू दैट वी आर कंप्लीटिंग आवर लॉजिक ओवर हियर। दैट्स ओके। यस मैम। ओके फाइन चलो फिर। सो अब एवरीवन क्लोज दिस प्रोजेक्ट, डायरेक्टली क्लोज एंड्रॉइड स्टूडियो मत करो। एवरी टाइम व्हेन यू नीड टू क्लोज दिस प्रोजेक्ट एंड वन थिंग, आई होप अब तक समझ में आ सबको आ ही गया होगा कि इसमें सब कुछ ऑटो सेविंग होते हैं। यू डोंट नीड टू एक्सप्लिसिट सेव, दो हम लोग के पास सेव ऑल ऑप्शन है बट हम लोग को मतलब सेव करने का जरूरत नहीं पड़ता है। क्लिक करो चाहे ना करो दोनों चीज सेम ही होगा, ऑटो सेविंग एनेबल हर टाइम रहते हैं। सो तुम लोग अगर गलत कोड में लिख रहे हो तो वो भी ऑटो सेव हो जाएगा। सो इसीलिए गलत कोड जानबूझकर मत लिखना, गलती से हो जाते हैं तो अलग बात है, अदरवाइज डोंट डू इट इन एन एक्सपेरिमेंट पर्पस। सो बिफोर क्रिएटिंग अ न्यू प्रोजेक्ट क्लोज दिस फर्स्ट प्रोजेक्ट। ओके नाउ नाउ वी आर गोइंग टू क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट। सो क्लिक ऑन अ न्यू प्रोजेक्ट,
select empty activity, select on next, give a name as CIT app 2 हम नाम दे रहे हैं, तुम लोग चाहो तो दूसरा नाम भी दे सकते हो, बट हम CIT app 2 ही नाम दे रहे हैं, और इसमें मिनिमम SDK 21 रख रहे, बाकी सब कुछ मेरा मोर और लेस मेंशन किया हुआ है, क्योंकि जावा लैंग्वेज है सिलेक्टेड है, सो आई डोंट नीड टू चेंज एनीथिंग मोर. फाइनली आई एम क्लिकिंग ऑन फिनिश टू क्रिएट माय प्रोजेक्ट. इन द मीन टाइम ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो, चलो हम तुम लोग को जो पार्ट बचा हुआ है दैट इज लाइफ साइकिल, वो लाइफ साइकिल हम तुम लोग को समझा देते एक बार. इन द मीन टाइम ये प्रोजेक्ट भी क्रिएट हो जाएगा, फिर हम लोग काम कर पाएंगे इस प्रोजेक्ट पर. दो आई रिपीट आई सेड बिफोर ऑल्सो, फिर भी और एक बार रिपीट कर दे रहे, बहुत जन लेट में जॉइन किया है, सो उसके लिए हम एक बार रिपीट कर देते हैं. रिकॉर्डिंग तुम लोग को हर एक क्लास का हर एक दिन मिल जाएगा, बट रिकॉर्डिंग का लिंक जो है उसका वैलिडिटी रहते है एक वीक का, सो उसी लिए इफ रिक्वायर्ड डाउनलोड करके रख दो, ताकि वो लिंक एक्सपायर ना हो जाए. If required, download it. अगर जरूरत नहीं है, just go through कर लो recording को, तभी भी चलेगा. So as you wish, you can go through it. But उसका validity एक week रहते हैं, तो एक week के अंदर ही सब कुछ देख लेना, सब कुछ complete कर लेना. मेरा तो project create हो गया है, फिर भी चलो तुम लोग का हुआ है क्या नहीं पता मेरे को, उसके पहले हम life cycle को explain कर देते हैं. Screen is visible to everyone? Yes, ma'am. So this is basically the life cycle stages. Okay, fine. So this is basically the life cycle stages. Now, is life cycle stages mein kya hai? सबसे पहले एक्टिविटी लॉन्च होता है, दैट मींस अ स्क्रीन इज गेटिंग लॉन्च्ड. सो व्हेन अ स्क्रीन इज गेटिंग लॉन्च्ड, दैट इज व्हेन एन एक्टिविटी इज गेटिंग लॉन्च्ड, द फर्स्ट मेथड, द वेरी फर्स्ट मेथड दैट इज इन्वोक्ड इज अ मेथड नोन एज ऑन क्रिएट, जो अभी अभी बोल रहे थे हम, और जिस पर हम लोग काम भी किए, उसमें हम लोग लॉजिक लिखकर रन करा कर देखे कि वो ऐप चल रहे सही से. सो द वेरी फर्स्ट मेथड इज द ऑन क्रिएट मेथड, व्हिच इज बेसिकली नोन एज कॉल बैक मेथड. नाउ दिस ऑन क्रिएट मेथड एग्जीक्यूट ओनली फॉर द वन टाइम. जब भी एक एक्टिविटी एकदम नया तरीके से फर्स्ट टाइम इन्वोक होते हैं, फर्स्ट टाइम इन द सेंस हर हमेशा जब भी उस ऐप को ओपन करो, इस एक्टिविटी फर्स्ट टाइम यूज करो, तभी जाकर ये ऑन क्रिएट ओपन होगा. एग्जांपल देते हैं, जैसे व्हाट्सएप मान लो हम तुम लोग को रिकॉर्डिंग सेंड किए, तो वो एक एक्टिविटी है, सेंड कर दिया, हम व्हाट्सएप को क्लोज कर दिए. आज फिर से हम व्हाट्सएप ओपन कर रहे, तब जाकर फिर से ये ऑन क्रिएट एक्टिविटी कॉल होगा. ऐसा नहीं है कि वो तुम लोग को हम मैसेज किए, फिर हम दूसरे किसी को टेक्स्ट करने लग गए, फिर तुम लोग के जो ग्रुप है उसमें हम फिर से दोबारा गए, तो ऑन क्रिएट एक्टिविटी कॉल होते हैं. नहीं, तुम अगर व्हाट्सएप को पूरा क्लोज कर दो, फिर जाकर ओपन करो नए तरीके से, तभी जाकर ऑन क्रिएट एक्टिविटी दोबारा से कॉल होगा. So this is what an on create activity. So on create method. So on create method executes only once, and it is the initial callback method which is used to set up our activity. So that's why we write all the logics, all the setups, connection, जो भी बनाना है, mapping वगैरह जो भी करने है,
वो सारा चीज हम लोग ये ऑन क्रिएट मेथड के अंदर करके रखते हैं। नाउ नेक्स्ट, तो इधर और एक बात बताना है कि ऑन क्रिएट जो मेथड है, ये मेथड जब एग्जीक्यूट करते हैं तब ऐसा नहीं है कि एक्टिविटी तुम्हारा विजुअलाइज होते है, वो एक्टिविटी स्टार्ट होते है, मतलब अपने आप को प्रिपेयर करते हैं टू मेक इट विजुअलाइज टू द यूजर, टू मेक इट विजिबल टू द यूजर, बट ऑन क्रिएट में एक्टिविटी फुल्ली विजिबल नहीं होते है। सो विजिबल कब होते हैं? When this on create method has been completed, it invokes the second stage of life cycle, that is on start. So on start is the method which helps an activity to get started. That means it prepares an activity to get it visible for the user slowly, and it itself prepares, means completes preparing itself. But in this on start method, while this method executes, this methods allow an activity to partially getting visible or maybe fully visible but not ready for user interaction. ये method में visible हो भी सकते हैं या partially visible होते हैं, लेकिन user interaction allow नहीं करते। So कब जाकर यूजर इंटरेक्शन अलाउ होते हैं? व्हेन दिस स्टेजेस कन्वर्ट्स और व्हेन दिस स्टेजेस नेविगेट और चेंजेस टू ऑन रिज्यूम। सो ऑन रिज्यूम इज दैट पर्टिकुलर स्टेट व्हेन एन एक्टिविटी इज फुल्ली विजिबल टू द यूजर एंड आल्सो रेडी फॉर यूजर इंटरेक्शन। उसीलिए इस स्टेजेस में जब आ जाते हैं तब हम बोलते हैं, तब हम लोग बोलते हैं कि एक्टिविटी इज फुल्ली फंक्शनल या एक्टिविटी इज फुल्ली रनिंग। दैट्स व्हाई इट्स मेंशनड ओवर हियर एज एक्टिविटी रनिंग। सो ये हो गया पहला तीन स्टेजेस। नाउ गिविंग एन एग्जांपल, फॉर एग्जांपल, यू पीपल आर अटेंडिंग माई क्लास via your mobile phone, maybe सबको ये अटेंड कर रहे हैं मोबाइल से ये नहीं बोलेंगे, but maybe I'm assuming you people are attending this class via your mobile phone using your GoToMeeting app. Now एक WhatsApp आ गया तो तुम लोग क्या कर रहे हो? GoToMeeting app से तुम लोग चले जा रहे हो WhatsApp मैसेज को चेक करने के लिए। So that means you are moving to another app. So when you are moving to another app, अच्छा ये example देने से पहले दूसरा example देते हैं। मान लो हम GoToMeeting, तुम लोग GoToMeeting app के through मेरा lecture ये attend कर रहे हो। Now तुम लोग को हम बोल रहे कि reply करो कि तुम लोग को समझ में आया है कि नहीं, कोई unmute करके reply कर रहे हैं या कोई text मतलब message type करके reply कर रहे हैं। So when you need to type out the message, the screen where I'm giving the lecture, that is the screen where you can view my screen easily, that's the screen, that's the basic screen you are now checking it out. Now when you move to the message typing screen, that's another screen appear over your screen, over the screen. Jab tum log message type karte ho, ye window dikhta hai, mera ye window dikhta hai tum logo ko जो मोबाइल से यूज कर रहे हैं। आई एम आस्किंग फॉर देम। नो मैम। नो। सो दैट मींस जब तुम लोग एक स्क्रीन, दैट इज अ स्क्रीन, दैट मींस एन एक्टिविटी, जिस एक्टिविटी में तुम लोग इसको देख रहे हो, मेरा स्क्रीन को देख रहे हो, सो दैट्स एन एक्टिविटी। अगेन व्हेन यू गो टू दैट मैसेजिंग पार्ट, दैट्स एन अनदर एक्टिविटी। So when you are moving from this activity one to another activity, that means this current activity where you can view my screen, that activity undergoes a state known as on pause. और जो messaging activity होते हैं वो on resume में चला जाते हैं। Connection समझ में आया?
स्टेजेस समझ में आया, स्टेजेस का लाइफ साइकिल। Is the example clear? When activity undergoes up on pause. Okay. Now, अब different और वो जो पहला वाला example दे रहे थे अब वो दे रहे। मान लो go to meeting में मेरा ये class attend कर रहे हो, अब ये WhatsApp आ गया, तुम लोग को रिप्लाई करने है, तुम लोग नेविगेशन बार से मतलब नोटिफिकेशन बार से रिप्लाई नहीं कर रहे हो, तुम लोग चाहते हो कि व्हाट्सएप मैसेंजर ओपन करके उधर से रिप्लाई करना। सो व्हाट यू आर डूइंग, सो यू आर मूविंग फ्रॉम माय गो टू मीटिंग स्क्रीन टू योर व्हाट्सएप स्क्रीन। सो एट दैट मोमेंट योर गो टू मीटिंग ऐप एक्टिविटी द स्क्रीन इज अंडर गोइंग ऑन पॉज देन गोइंग टू on stop state. That means tumhara go to meetings jo screen hai wo ekdam bhi nahi dikh raha hai, fully invisible ho gaya, but tumhara WhatsApp screen fully visible ho gaya. So in that case the go to meeting app screen is undergoing a on stop state. Samajh mein aaya? Clear? Kab on stop state call ho rahe ek activity mein? नेक्स्ट मैसेज सेंड कर दिए व्हाट्सएप से, दोबारा तुम वापस आ रहे हो तुम्हारे गो टू मीटिंग स्क्रीन में, दैट मींस इस एक्टिविटी स्क्रीन में। तो तब वो क्या करे जो वन स्टॉप स्टेट में था वो रिवाइव होकर रिस्टार्ट हो रहे, दैट मींस इट इज अंडरगोइंग अ कॉल बैक मेथड व्हिच इज नोन एज ऑन रिस्टार्ट। सो ऑन रिस्टार्ट is that particular method which helps an user to navigate back to the activity from on stop state. Fir on start ke baad on restart ke baad on stop on resume karke fir wo functioning ho rahe, wo particular activity is undergoing a functioning one. So now मान लो मींस जब क्लास एंड होते हैं, सो हम मीटिंग को एंड कर देते हैं, सो द गो टू मीटिंग ऐप इज मींस शोज अस द मीटिंग इज ओवर, वो धीरे धीरे क्लोज हो जाते हैं। सो इन दैट केस द एक्टिविटी अंडरगोज द ऑन डिस्ट्रॉय स्टेट एंड द एक्टिविटी कंप्लीटली शट डाउन। So in this way, these are the different stages of life cycle methods, callback methods that undergoes each and every activity, that is the screens. So this is known as the activity life cycle methods. Kisi ko koi question hai isme? Fine, so let's move back to our app. This is an app, ek naya app ban gaya. So sabka app ready hai jo abhi abhi kar rahe hai. प्रोजेक्ट क्रिएट हो गए, एक्सएमएल फाइल और जावा फाइल ओपन हो गए।
अरे रिप्लाई तो करो। यस मैम। ओके सो यस नाउ मैम। सब ओके सबसे पहले अब इसमें डिजाइन या कोड चेंज करने से पहले कुछ स्मॉल स्मॉल इंटरेस्टिंग फीचर्स बताते हैं। क्या फीचर? यस्टरडे आई एक्सप्लेन यू दिस प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर एंड एट दैट मोमेंट आई मेंशन दैट मैनिफेस्ट फोल्डर कंटेन्स अ एंड्रॉइड मैनिफेस्ट डॉट एक्सएमएल फाइल विच इज नोन एज द कॉन्फ़िगरेशन फाइल ऑफ आर प्रोजेक्ट ऑफ आर एंटायर ऐप। नाउ इसमें तुम लोग शायद कल ध्यान दिए हो कि जब तुम लोग वो पहला वाला प्रोजेक्ट रन किए ऐप का नाम क्या आया था? आई रिपीट माई क्वेश्चन। द प्रोजेक्ट दैट यू हैव एग्जीक्यूटेड येस्टरडे दैट यू हैव डन येस्टरडे एंड एग्जीक्यूटेड इन योर मोबाइल फोन व्हाट वॉज द ऐप नेम दैट वॉज विजिबल इन योर मोबाइल फोन? प्रोजेक्ट का नाम, प्रोजेक्ट क्रिएट करने के टाइम क्या दिए वो नहीं, जो तुम्हारे मोबाइल फोन या इमुलेटर जहां भी रन कर रहे हो उधर दिख रहे, वो क्या नाम था? कौन सा नाम था? सीआईटी ऐप वन। ओके क्यों ये सीआईटी ऐप वन यही हम लोग आज अ प्रोजेक्ट नेम सेट किए थे, राइट? सो व्हाट एवर प्रोजेक्ट नेम वी प्रोवाइड That becomes by default our app name. But obviously, project name तो मान लो app one, app two ऐसे करके दे रहे, but we don't want the app name to be appear like that. We want some good app name to appear to work. So how to change the app name? The first thing that I'm going to show you today. In this particular application. So the app name that I'm going to change, how to change it or from where to change it? From the Android manifest file, check it out. You have a attribute under application tag that is label. सब कोई को दिख रहे हैं जहाँ सी आई टी ऐप टू अभी दिख रहा है क्योंकि ये करेंट प्रोजेक्ट है सी आई टी ऐप टू का। आर यू गेटिंग एवरीवन? चेक इट आउट। जस्ट गो टू योर मैनिफेस्ट फाइल एंड वेरीफाई वेदर यू आर गेटिंग दिस पर्टिकुलर नेम और नॉट। मैम नाउ इफ यू क्लिक ओवर इट यू विल चेक दैट सी आई टी ऐप नेम कहीं लिखा हुआ ही नहीं है, बल्कि इधर लिखा हुआ है कुछ एट द रेट स्ट्रिंग स्लैश ऐप नेम। सो दैट मीन्स इफ यू रिमेम्बर आई हैव डिस्कस्ड अबाउट अ फाइल नोन एज स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल फाइल विच रिसाइड्स विद इन दिस वैल्यू फोल्डर इन टर्न विद इन दिस रेस। नाउ विद इन द स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल फाइल there is a string mentioned which is having a name as app name, the attribute name mentioned as the app name, and within that as a value of the string we are having cit app 2 that is been reflected over here. So instead of, if you want you can hard codedly write over here the new name that you want to, but I don't want to be hard coded over here, rather I would like to change it from here. One thing
I would like to mention over here that changing a name from here doesn't change your project name. Project name जैसे app to CIT, app to ये वही रहेगा, but app name change हो जाएगा जो तुमको दिखते हैं तुम्हारे app को जब run कराते हो, APK file जब install होते हैं mobile में, तब वो जो नाम दिखते हैं वो नाम हम लोग चेंज कर रहे हैं. That is basically referred to the app name. Now over here I'm changing it to maybe market, something like this. I'm giving a name, maybe mark it. तुम लोग चाहो तो दूसरा कोई नाम भी दे सकते हो. If you want, you can provide your name also as the app name. So as soon as I change it here, it is automatically gets reflected over here. अब नहीं दिख रहा है क्योंकि हम लोग हम इसमें क्लिक कर दिए इसीलिए नहीं दिख रहे. But if I hover the see. If I'm taking the cursor over it, it is showing as mark it because I provided the value over here. So this is the way, this is a simple way, and this is the only way to change your app name. आ गया सबको समझ में? बहुत easy था ये process. I hope आ जाना चाहिए एक बार में सबको समझ में. किसी को कोई क्वेश्चन है इसमें और या कोई क्वेरी? मैम सेम मैम पता नहीं मैम मेरा कुछ एरर आ रहा है मेरे एप्लीकेशन में. कहाँ एरर आ रहा है? मैम ये बता रहा फेल टू ओपन अ जिप फाइल. जिप फाइल? यस मैम. जिप फाइल कहाँ से मिल गया पता नहीं. मीन्स कहाँ क्लिक करने पर जिप फाइल मिल रहा है? मैम ये ओपन करने पर जैसे ओपन हो रहा है वैसे ही वो लिखा रहा है फेल टू ओपन अ जिप फाइल. ये फाइल को ओपन करने में स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल? नो मैम. तो बस वर्कशीट जो है ना एक्टिविटी एरिया को ही ओपन करने में नीचे में लिखा जा रहा है फाइल टू ओपन फेल टू ओपन अ जिप फाइल. कौन सा जिप फाइल उधर कुछ मेंशन किया हुआ है? ग्रेडल जिप फाइल या कुछ ऐसा कुछ मेंशन किया हुआ है? ग्रेडल. हाँ ग्रेडल. दैट मींस तुम्हारा ये फर्स्ट टाइम प्रोजेक्ट कर रहे हो क्या तुम? यस मैम. तुम्हारा सही सही ग्रेडल इंस्टॉल नहीं हुआ है. एंड्रॉइड स्टूडियो सही सही सेटअप नहीं हुआ है इसीलिए एरर मिल रहा है. इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुए. बिना इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट किए हुए कोई प्रोजेक्ट नहीं हो सकते. इंटरनेट कनेक्ट करो कनेक्ट करके इंटरनेट कनेक्ट करो कनेक्ट करके उस प्रोजेक्ट को पूरा अच्छे से सिंकिंग करो तब जाकर ये एरर रिमूव होगा तब जाकर तुम आगे जाकर काम कर पाओगी. ओके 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 सो फर्स्ट थिंग वी हैव डन दिस वन. अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन चेंज द डिफॉल्ट कलर ऑफ एक्शन बार सब आ रहे सब वन आफ्टर अनदर. आई एम कमिंग डोंट वरी आई विल शो यू ईच एंड एवरीथिंग. सो नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट थिंग रादर नॉट स्टेप नेक्स्ट थिंग इज दैट वी हैव सक्सेसफुली चेंज्ड आवर ऐप नेम.
नेक्स्ट थिंग दैट आई एम गोइंग टू शो इज दैट हाउ टू चेंज ऐप आइकन एंड हाउ टू क्रिएट ऐड ऐप आइकन और समथिंग लाइक दैट। सो चलो एक इमेज डाउनलोड कर लेते हैं। ओके मे बी दिस वन आई वॉन्ट टू सेट एज माई ऐप आइकन। ये पीएनजी इमेज आई गेस। आई एम सेविंग दिस इमेज फर्स्ट ऑफ ऑल। जेपीजी ओके नॉट अ प्रॉब्लम। डाउनलोड ओ सेव कर रहे हैं इमेज को। आई सेव द इमेज सक्सेसफुली। वंस यू डन विद द इमेज मीन सेविंग द इमेज लेट मी नो। ये तो हम डाउनलोड किए, तुम लोग चाहो तो तुम्हारे कोई इमेजेस तो उसको भी यूज कर सकते हो। इट्स नॉट दैट यू कैन नॉट यूज इट और समथिंग लाइक दैट। यू कैन यूज एनी इमेज। मेरे पास इमेज नहीं था तो हम सोचे कि डाउनलोड कर लेते हैं। सो यू आर रेडी विथ योर इमेज। सो आई एम रेडी विथ माई इमेज इन दी फोल्डर। आई एम रेडी विथ माई इमेज। इस इमेज को हम कॉपी कर रहे हैं और अगर कॉपी करने का जरूरत नहीं है छोड़ दो, कॉपी मत करो। बस कहाँ है देख लो कि डाउनलोड्स में हम रखे, तुम लोग देख लो कहाँ रख रहे हो क्योंकि यू नीड टू यूज दैट पाथ एक्चुअली। डन। आर यू रेडी विथ योर इमेज? शैल आई प्रोसीड टू द नेक्स्ट? Okay, now see, I said you yesterday that drawable is a place where we used to keep the drawing elements, that is images or something like that. But apart from this, I had mentioned that mipmap is another folder which help us to configure the icons which will be set for different sizes of the mobile phone, the dimensions and the themes and all those things. So over here, if you expand, we have default icons. That is जो एंड्रॉइड का आइकन है बाई डिफॉल्ट वो दिखते हैं, ये आइकन आते हैं। शायद तुम लोग चेक भी किए हो कि ये आइकन मिल रहा था एज योर ऐप आइकन, बट इसको हमको चेंज करना है। सो हाउ टू डू इट? फर्स्ट ऑफ ऑल चेक इट आउट वेरी केयरफुली। राइट क्लिक ऑन योर मिपमैप फोल्डर। आई रिपीट, right click on your mipmap folder. You will get an option new. Then you will get an option image asset. This is the path I'm showing again. Right click mipmap, new image asset. Clear? This is the path where I am moving to, I'm trying to move to. Now I am clicking to image asset. It is navigated me to a dialog, to another window where it's written as configure image asset. सबको क्या मिल रहा है ये स्क्रीन? चेक करो।
दोज हु कैन यस डू द मैम, प्रोजेक्ट नाउ चेक इट आउट नाउ सी ओवर हियर वी हैव अ सोर्स सेट एरिया वेयर वी हैव अ ऑप्शन पाथ एंड वी हैव दिस फोल्डर मींस ब्राउजिंग ऑप्शन क्लिक ऑन दिस ब्राउजिंग ऑप्शन ना मेरा फाइल तो था डाउनलोड्स में सो यूजर डाउनलोड्स डेंजर डॉट जेपीजी सो दिस इज माय फाइल आई गॉट इट सो नेविगेट टू दैट फोल्डर वेयर योर इमेज हैज बीन सेव्ड and select that particular image to get it here the way I'm getting at present whatever is your image I've chosen this image that's why I'm getting this whatever your image you will be getting that particular one okay Done. Everyone got this could easily, I mean, got this image, navigated to that particular folder. Is it done? Shall I show you the next step? मेरा इमेज कुछ ज्यादा ही बड़ा था सो हम उसको स्लाइटली ट्रिमिंग करना चाहते हैं सो आई हैव जस्ट क्लिक्ड ऑन स्केलिंग पार्ट इन द ट्रिम यस ऑप्शन एंड इट्स बीन ट्रिम्ड अकॉर्डिंग टू माय चॉइस सी डिफरेंट डायमेंशंस इमेज वी आर गेटिंग ओवर हियर नेक्स्ट अरे वॉइस में ध्यान बात करते हैं ना, टाइप मत करो। हेलो हेलो ओके सो मूविंग टू द नेक्स्ट सी बैकग्राउंड में कुछ दूसरा इमेज कलर्स ऐसे दिख रहे हैं सो आई वॉन्ट टू चेंज इट आई वॉन्ट टू मैच इट विथ माई फोरग्राउंड इमेज वन सो फोरग्राउंड लेयर को चेंज कर दिए नाउ इट्स टर्न फॉर द बैकग्राउंड वन सो आई एम क्लिकिंग ऑन द बैकग्राउंड लेयर आफ्टर क्लिकिंग ऑन द बैकग्राउंड लेयर यू कैन चूज अनदर इमेज और यू कैन चूज कलर I will choose over here color. Color I want to be white. So I'm choosing white color and clicking on choose. So now my color is the absolute one as per my choice. So I'm done with it. Foreground and background layer for me has been changed successfully. Now it's time to save the file. So for saving the file, we should provide a name.
ऑलरेडी देर इज अ नेम आईसी लॉन्चर बोल का ऑलरेडी जो मीन्स हम लोग का डिफॉल्ट इमेज उसका आइकन से सॉरी उसका आईसी लॉन्चर बोल कर ही नाम है. सो आई डोंट वॉन्ट टू आई वॉन्ट टू कीप दैट, आई डोंट वॉन्ट टू रिप्लेस इट. सो इसीलिए हम मान लो इसको कर देते हैं आईसी लॉन्चर 1 नाम दे देते, तो कि मेरे को ये इमेज भी रहेगा, मेरा जो डिफॉल्ट इमेज था वो भी मेरे स्ट्रक्चर में रहेगा, फाइल स्ट्रक्चर में रहेगा. नाउ क्लिकिंग ऑन नेक्स्ट, कुछ चेंजेस नहीं करना है मेरे को, देन क्लिकिंग ऑन फिनिश. सो इफ यू चेक इट आउट, आई हैव गॉट दिस थ्री फोल्डर्स रादर सॉरी या थ्री फोल्डर्स दिस दिस एंड दिस फॉर माई न्यू सेट ऑफ इमेजेस. सो आई हैव क्रिएटेड इट, नाउ हाउ टू यूज इट. द स्टेप्स कंप्लीटेड फॉर ऑल अप टू हियर, प्लीज एंश्योर मी. यस मैम. नाउ नेक्स्ट स्टेप इज हाउ टू यूज इट, हाउ टू यूज दिस आइकन्स इन दिस मैनिफेस्ट फाइल. अगेन वी हैव एट्रीब्यूट एज आइकन. दिस आइकन विल चेंज. व्हाट इज माय नेम? आईसी लॉन्चर 1. So I'm putting this IC launcher 1. I'm changing the value to be IC launcher 1. Once I update the value to be IC launcher 1, the next thing that I'm going to change is this icon. आइकन ये जो लेबल है ये दो मीन्स दो थीम के लिए काम करते हैं. कभी कभी तुम लोग देखो थीम चेंज होते हैं तो आइकन के स्टाइल भी चेंज होता है, जैसे राउंड रेक्टेंगुलर, राउंडेड रेक्टेंगुलर, ऐसे करके चेंज होता रहता है. सो दिस आइकन विल इफेक्ट टू ऑफ दी थीम्स जो है रेक्टेंगुलर एंड राउंडेड रेक्टेंगुलर. बट कई कई देखे हो कि तुम लोग का आते हैं आइकन पूरा ही राउंड शेप में है, तो उसके लिए राउंड आइकन जो अट्रीब्यूट है इधर भी चेंज करना पड़ेगा. इधर हम क्या देंगे? आईसी लॉन्चर 1 राउंड, क्योंकि वही मेरा नाम है इधर सेव है. So these two places need to be updated for changing, for getting your value. So this is the icon. वो अपने आप ले लेगा तुम्हारे डायमेंशन के वाइज जो आइकन सुटेबल होगा वो उसको सेट कर दिया. सो दिस द स्टेप्स टू चेंज द एप नेम एंड टू चेंज द आइकन. बोथ द स्टेप्स क्लियर? Yes, ma'am, clear. Everyone, is it clear to all? Because we basically often want to change this icon and the label. I mean, app name and app icon. So this is the process you need to follow. और एक चीज शायद हम तुम लोग को बताए नहीं है या बोलना भूल गए actually. You people need to do a project. एक ऐप बनाना पड़ेगा जो तुम लोग को खुद से बनाना पड़ेगा, विच विल बेसिकली द कंप्लीशन ऑफ योर ट्रेनिंग विल बी ट्रीटेड एज योर कंप्लीशन ऑफ योर ट्रेनिंग एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू विल बी इश्यूड द सर्टिफिकेट्स. सो फॉलो ईच एंड एवरी क्लासेस वेरी केयरफुली, वेरी माइन्यूटली, इफ रिक्वायर्ड रिपीटेडली गो थ्रू द रिकॉर्डिंग्स. Because all the things that I will be covering or I'm covering in the classes, that will help you out in completing your project. So don't just take it casually ki ye training ho rahe, chalo chalne do. Not don't take it casually, because ultimately you have to complete a project of your own. Am I clear to all?
क्या प्रोजेक्ट करने हैं, क्या नाम होगा, नहीं होगा, ये क्वेश्चन अभी मत पूछो, कितना जन का होगा, एक होगा कि ग्रुप में होगा, ये भी मत पूछो, सब कुछ तुम लोग को बताया दिया जाएगा। बस इतना जान के रखो कि तुम लोग को एक प्रोजेक्ट करना है। सो मेरे को नहीं पता है कि केपी सर तुम लोग को बताया या नहीं, या कौन है तुम लोग का एचओडी, क्या नाम था, अंसारी सर, वो एचओडी अशरद, हाँ अशरद सर। ओके ओके सो ओके फाइन। हाँ सो सर तुम लोग को बताया है कि नहीं पता नहीं, तुम लोग को एक प्रोजेक्ट करना पड़ेगा। सो रिमेम्बर दिस स्टेप्स बिकॉज इट विल अल्टीमेटली हेल्प यू आउट इन योर प्रोजेक्ट्स। सो दिस टू पार्ट कंप्लीटेड, नाउ आई एम क्लोजिंग दिस फाइल। नेक्स्ट थिंग दैट आई एम गोइंग टू शो यू इज द क्वेश्चन दैट सौरभ हैज आस्क्ड मी, हाउ टू चेंज द कलर, डिफॉल्ट कलर्स। चलो अब कलर्स में थोड़ा एक्सपेरिमेंट करते हैं। पर्पल वगैरह वगैरह कलर है, कलर्स कहाँ से मिलेगा? उसके पहले मींस कलर्स तो मिल जाते हैं, रेड ग्रीन बुल्स ब्लू ब्लैक सब कुछ मिल जाएगा, नाम तो याद है, बट हेक्साडेसिमल कोड किसको याद रखते हैं, या कोड को अगर चेंज करना है तो कैसे करेंगे? टू वेज, वन वे इज दैट ये कोड है, मान लो इस कलर को चेंज करना है, ये कोड है, हम लाइट ब्लू या कुछ लाइट या डार्क कुछ करना चाहते हैं। सो इस कलर, दूसरा कलर कोड पाने के लिए यू नीड टू क्लिक ऑन दिस कलर। हम कलर डॉट एक्सएमएल फाइल में करेंटली, चेक इट आउट, यू नीड टू क्लिक ऑन दिस कलर। इफ यू क्लिक ऑन दिस कलर यू विल गेट द वेरिएशन। अब चूज कर लो, एज सून एज यू चूज द कलर इट विल गेट अफेक्टेड ओवर हियर, अ न्यू हेक्साडेसिमल कलर कोड विल बी देयर एंड यू कैन चूज एनी ऑफ द कलर ऑफ योर ओन चॉइस। समझ में आया कलर कैसे चेंज किया जाता है या नया हेक्साडेसिमल कोड कहाँ से मिलेगा? सबसे इजीएस्ट हेक्साडेसिमल कोड होते हैं दो कलर का, ब्लैक एंड व्हाइट। शायद तुम लोग को पता है, अगर वेब डिजाइनिंग की हो तो शायद उधर यूज किए हुए थे, ब्लैक 06 हैश, हैशटैग 60 फॉर ब्लैक, हैशटैग 6F फॉर 3 या 6, बेसिकली रेफर किया जाता है हेक्साडेसिमल कलर कोड को रिप्रेजेंट करने के लिए। सो दिस इज द थिंग। नाउ कौन सा कलर किसके साथ मैचिंग करने में ज्यादा अच्छा लगेगा, इट विल लुक ब्यूटीफुल, अच्छा मींस अच्छा डिजाइन वगैरह सब कुछ होगा, उसके लिए आई विल आस्क यू अ वेबसाइट विच इज नोन एज मटेरियल, मटेरियल कलर टूल, कलर टूल। आई एम प्रोवाइडिंग यू द लिंक ओवर द चैट बॉक्स। ओके इसमें देखो एक मतलब मोबाइल का जैसा प्रीव्यू दिया हुआ है, जो अभी बेसिकली ब्लैंक है। इधर कुछ सिलेक्शन करने बोल रहे, प्राइमरी सेकेंडरी दिस सॉर्ट ऑफ। नाउ चलो हम कुछ कलर सिलेक्ट करते हैं, मेबी सम सम सियान एंड स्टील का कुछ कॉम्बिनेशन लेते हैं। चलो मेबी दिस वन,
I've chosen a color. You can check it out. I'm getting the variation. Primary, light, dark. उस हिसाब से इधर स्क्रीन्स में कैसा दिखेगा, मतलब ये कलर कितना सूट करेगा, यू कैन चेक इट आउट इजीली फ्रॉम हियर. I'm coming, Saurav. I'm coming. How to change, where to change, each and everything I'm describing. Changing which color will affect what, I'm coming to that also. So, I'm changing the color. So, this is work as my primary colors. Now in the secondary part, iska kuch variation say, let me choose this one. I don't know how it will look like, but I can check it out. No, it's not looking good. Such that out. Okay, so let me choose a different color. So some sea shades, something. It's okay, kuch match kar ja rahe. So let me use this two variant. These are total color code 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, I'm using this color codes. You can choose any color of your own. First of all, I'll change this color 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Total 7 colors hai. Meko change karne, hum change kar denge. So primary colors mein hum ye color use karna chahte, ye hexadecimal code use karna chahte. So I'll use it over here. And I'll change the color name also. Primary, chalo likhte hain. Let's go primary cyan and sorry, underscore cyan. Yeah, cyan underscore primary, jaise likhna chaho, likho. Now, ye as a dark color, ye use karenge over here. Cyan dark, aise mention kar rahe color code. Ye changes karne par error aayega bahut sare places mein, but don't worry, we are going to modify those things, so don't worry. Next, light color choose कर रहे और इसको हम refer कर दे रहे to this portion FF paste cyan 200 और cyan light GST. Oh, spelling. So I have done with the primary section. Now for the secondary one, this the darken one, or this the primary one. So I will change it over here to this. Now I'll use over here cyan secondary. And this most darker one I'm going to use, not the light one. Light one mere ko nahi chahiye. So I'll paste it over here and I'll be using it as dark underscore secondary. एक चीज ध्यान दो,
हम हर एक का नाम लोअर केस में लिख रहे हैं, तुम लोग को एक्सएमएल आता ही है, सो हम ये रिपीट नहीं किए, फिर भी हम रिपीट कर देते, हर एक चीज हम लोअर केस में लिख रहे हैं, और उसको डिफरेंशिएट करने के लिए मतलब अंडरस्कोर यूज कर रहे हैं, और ब्लैक एंड व्हाइट ये हम रहने दे रहे हैं, यूज करना चाहेंगे तो हम करेंगे, नहीं तो नहीं। ये चीज अगर हम इधर क्लिक किए, इधर नहीं, रेदर मेरा लेआउट क्या है, लेआउट स्पेक्टर बॉक्स, ये ओके व्हाट एवर, सो दिस माय कलर, आई हैव चेंज द एंटायर थिंग टू अ न्यू फॉर्म। नाउ हाउ टू यूज इट अगेंस्ट द थीम, अगर हम थीम में जाए तो पूरा रेड से भर के एरर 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 दिख रहे हैं। चलो चेंज करते हैं, दिस वन विल अफेक्ट फॉर योर एप बार और योर एक्शन बार, तो इसको हम चलो दे देते ये वाला कलर, सो लेट मी रिप्लेस इट हियर, तो मेरा ये हो गया एक्शन बार का कलर, वो जो ऊपर जो नेविगेशन सॉरी नोटिफिकेशन बार का कलर होते हैं वो थोड़ा स्लाइटली डार्कर होते हैं, तो उसको हम चलो ये कलर दे देते हैं। अच्छा, ये तो हम ना कंफर्म हैं कि हम तुमको देखे हैं, मतलब हेलो, सो नाउ द नेक्स्ट, सो नाउ द नेक्स्ट दैट सेकेंडरी कलर, फॉर द सेकेंडरी कलर यू हैव सीन दैट आई हैव यूज टू कलर्स, तो एक है डार्क एक है नॉर्मल सेकेंडरी, सो आई बी यूजिंग दी फॉर द सेकेंडरी कलर, आई बी यूजिंग दिस वन, एंड फॉर द डार्कर वन I'm going to use this. Okay, so this are the variants and it will affect accordingly. Now let me show you ये change हो रहे कि नहीं हो रहे। अच्छा, one thing accordingly night shade में भी change करना पड़ेगा। So what I will do? Almost same ही I guess। हाँ, हम इसको इधर से copy कर लेंगे इतना। And I will paste it in this portion. That's it. So that both the thing gets affected as per our requirement. So एक बार हम जस्ट रन करा के तुम लोग को दिखा देते हैं कि ये अफेक्ट हुए कि नहीं, मतलब आप नेम चेंज हुए है कि नहीं, आपका इमेज आई मीन आई चेंज हुआ कि नहीं, एज वेल एज द ऐप कलर्स। अगर तुम लोग चाहो तो तुम लोग रन करा कर देख सकते हो, अदरवाइज यू कैन चेक इट आउट द प्रीव्यू इन माय स्क्रीन, आफ्टरवर्ड्स यू कैन एग्जीक्यूट इट ऑफ योर ओन।
आई हैव बीन यूजिंग ओल्डर वर्जन ऑल्सो देर इज नो एक्स. अच्छा यस मीन्स सॉर्ट ऑफ करेंटली यू आर हैविंग स्टाइल डॉट एक्सएमएल इफ आई एम नॉट रॉन्ग. यू आर हैविंग अ फाइल नेम्ड एज स्टाइल डॉट एक्सएमएल चेक इट आउट. Since you are having older version of Android Studio, you must be having style.xml file. Yes. So in that style.xml file, dekho, you are getting that teen portion, a light, dark, primary dark, primary light, aise karke teen variation hai, right? So over there, you need to change it out. You can do there also. If you don't want to update it, you can do there also. Or you can update your Android Studio also. तुम उधर जाकर मिस अभी जो XML style.xml फाइल है उसमें जाकर ये चेंजेस करोगे तो मतलब जो भी कलर का नाम दे रहे हो इसमें प्राइमरी डार्क लाइट प्राइमरी डार्क लाइट सेकेंडरी डार्क सेकेंडरी लाइट उस हिसाब से ये सब कलर इधर डालोगे तो you will get the effect in your screen. See, mark it. Color to change hua hai ye, values bhi, aapka naam bhi change ho gaya hai. Chalo ab dekhte hello world basic code tha wahi rehne diye kyunki I have not changed anything in the design. Hello, am I audible? Yes, ma'am. Okay, so see over here, see. आपका नाम चेंज हो गया है, आपका थीम आई मीन कलर चेंज सॉरी आइकन चेंज हो गया है एंड ऑल्सो आई हैव शोन यू द थीम्स हैज बीन चेंज्ड ऑल्सो. Okay, so whatever we have done currently in this project, everything is working for me. I guess if you are doing with me, if you will be trying these things, you should get all these things done correctly as I'm getting it right at the moment. Now, the next thing. कैसे डिजाइन करते हैं नहीं करते हैं वो तो कल दिखाए लेआउट वगैरह आज कुछ स्टाइलिंग ये सब में ध्यान देते हैं लाइक बैकग्राउंड कलर्स स्टाइल इफेक्ट्स वो सब थोड़ा देखते हैं. सो फॉर दैट नाउ आई एम क्लोजिंग दिस कलर्स डॉट एक्सएमएल फाइल. ये जो कोड है इस कोड में वेरिएशन लाते हैं टेक्स्ट साइज को इंक्रीज करते हैं ऑफ 24 SP. लेट्स पुट अ टेक्स्ट कलर टू इट सैन डार्क डार्क सेकेंडरी लेट्स मी पुट इट. ओके स्टाइल चेंज करेंगे तो टेक्स्ट स्टाइल मे बी आई वांट टू डू बोल्ड एट द सेम टाइम इटैलिक सो आई एम पुटिंग दिस सिंबल दैट इज अ सिंबल एंड गिविंग इटैलिक एज द वैल्यू. सो आई एम
यस वी आर डूइंग कंस्ट्रेंट लेवल. आई हैव नॉट चेंज एनी कोड. जो हेलो वर्ल्ड द डिफॉल्ट कोड इज देयर विद इन दैट ओनली आई एम एडिंग द फीचर्स दैट्स इट. At the moment, we are adding the features in the in this current situation only. I am not changing the layout because I'm not showing you to design the things or something like that. Overall, I'm going to show this app in a different manner. So I'm not doing those things right at the moment. Gradually, I will make the change in this screen. Just for the information, how we can affect this. Or let us do something. Let us do something. Let me explain you how to use different layout. It's okay. Okay, let me use it. Delete this text view. Let me start designing today itself. Delete this text view. Constraint layout already दिखा चुके हैं. सो आज कंस्ट्रेंट लेआउट में नहीं, दूसरा कोई लेआउट दिखाएंगे. एंड दैट्स लेआउट इज बेसिकली नोन एज लीनियर लेआउट. नाम से पता चल रहे द लेआउट समथिंग लीनियर फैशन या कुछ होगा. सो व्हाट्स दिस लेआउट? लीनियर लेआउट इज दैट पर्टिकुलर लेआउट व्हिच विल अलाउ अस टू एड आवर यूजर एलिमेंट्स, यूजर इंटरफेस एलिमेंट, यूआई एलिमेंट्स दैट इज व्यूज, which will be arranged in a linear fashion, either horizontally or vertically. I repeat, linear layout is that particular layout which will allow us to arrange our views in a linear fashion, either horizontally or vertically. By default, iska orientation, I mean, iska pattern rehte horizontal. By default, pattern rehte horizontal, but if you want to do it linear, I mean vertical, then we have to specify it. For this current situation, I want to change it to be in a vertical format because I don't want my design to be in your, I mean to say, in the horizontal format. So that's why I will add over here an attribute which is vertical. No changes will be seen at this moment because my screen is empty totally. Now I'll be adding a text. Text view, width wrap content, height wrap content, text. I'm adding as welcome. Welcome, welcome friend, or welcome user, whatever. Putting a comma and a space. Oh, sorry. See, I'm getting it right over here. I want to make a color to it, text color. Making the size to increase of 30 sp. Want to make okay, let's do up to here. I'm not giving any id. One thing, see, text hum log idhar hard codedly likhe. हम हार्ड कोडेडली नहीं लिखेंगे. हम चाहते हैं ये जो वेलकम यूजर है ये मेरे स्ट्रिंग्स डॉट एक्सएमएल फाइल में अपलोड हो, अपडेट हो. तो उसके लिए क्या करेंगे? उसके लिए जस्ट क्लिक ओवर इट, यू विल गेट अ बल्ब. क्लिक ऑन द बल्ब, यू विल गेट अ ऑप्शन एक्सट्रैक्ट स्ट्रिंग रिसोर्स. आई रिपीट, ये स्ट्रिंग जो हार्ड कोडेडली इधर टेक्स्ट में लिखा गया है, ये स्ट्रिंग हम हार्ड कोडेडली इधर मेंशन नहीं करना चाहते. रादर आई वांट टू मेंशन इट इन माय स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल फाइल. सो फॉर दैट आई एम क्लिकिंग ओवर इट, एंड ऑन क्लिकिंग ओवर इट आई एम गोइंग टू गेट अ येलो बल्ब. सो आई एम क्लिकिंग ओवर द येलो बल्ब, गेटिंग एन ऑप्शन एज एक्सट्रैक्ट स्ट्रिंग रिसोर्स.
गेटिंग एन ऑप्शन एज एक्सट्रैक्ट स्ट्रिंग रिसोर्स. आई एम क्लिकिंग ओवर इट. नाउ इट इज आस्किंग मी व्हाट्स द एडवांटेज. आई एम कमिंग. आई एम कमिंग फॉर व्हाट्स द एडवांटेज. इट्स आस्किंग फॉर मी अ नेम. सो आई एम राइटिंग अ नेम एज लेबल एंड देन ओके. So if you check it out, it has been changed into @string/label, the way which in which we are getting our app name. Usi tarike se. And if I open for you the string.xml file, the string has been updated. Now coming to the advantage. Advantage is that if I don't write the string hard codedly, and if I mention it in my string.xml file, I want to use the string repeatedly, maybe more than once. When I want to use the string more than once, that means I need to write it up each and every places where I require. But instead of that, if I update it in my string.xml file, so instead of writing it hard codedly, I can just refer to this string only, this name within this string.xml. So that's the basic advantage of mentioning the labels or some text in a string.xml file. So it's clear. Okay, fine. So now next I want to make a style. Font family. I was talking about font family. The boss are fonts hai sans serif, cursive, light, medium. Jada sans serif and serif ka hi hai. But hum isko chhod kar kuch aur use karna chahte. Aur matlab hum chahte Google ka koi fonts use karna. So what I will do? I will click on this design part. And I will click on this text. You will get over here. Font family. Okay. इधर हम मान लो serif लिख कर रखते हैं. I will change it. So check it out over here. You are getting we are getting the font family as serif. And beside that we are having a downward arrow where we are getting a option as more fonts. अगर तुम लोग इस डिजाइन पर नहीं आना चाहते हो तुम लोग स्प्लिट से भी कर सकते हो. स्प्लिट से कैसे करेंगे? स्प्लिट से राइट हैंड साइड में देखो एट्रीब्यूट ऑप्शन है. As soon as you click on the attribute option, you are going to get this thing over here also, font family. Click over it. Click on the font more fonts option. And you are available for using any Google fonts. The source itself Google fonts. So Google fonts, jo bhi fonts use karna chahte ho, you can easily do that thing. So I'll be using a font. Let me use. Maybe this one for this styling purpose. I want to use this. So it's a regular font. I'm going to use this only. You can use any of your font, any of the one you want to. But for this one, I want to use it. I'm clicking on create download fonts. By default, it's available and clicking on OK. If you check, it is appearing over here. Or isko minimize kar dete to show you out. How this thing is getting appeared. See,
आई एम गेटिंग द वैल्यू अकॉर्डिंगली. आई वॉन्ट टू मेक इट मीन्स द स्टाइल टू बी लिटल इटैलिक सो एंड यूज इट. बट ये फोन कुछ मेरे को अभी फिलहाल पसंद नहीं आ रहा है. लेट्स मी चेंज इट. चेक आउट फॉर द अदर वन. It is Google Fonts only. This is Google Fonts only. See, the source is Google Fonts. Explicitly download करके Google से, I mean Chrome से, फिर use करने से अच्छा है इधर से ही ये provide करे. You can choose, you can check it out, any one of it as per your requirement and use it, you can use it directly. So the source is Google. So Google Fonts only I'm showing you guys at moment. Let me use the Roboto only. Roboto. Any version of Roboto? Okay, I think I have chosen the wrong version of Roboto. Let me choose the correct version of Roboto. I think this is okay for me. So I'm using this Roboto version. I'll make it at the same time a build bold. So I'll add up the or and I'll make it a bold. To have a space in all around the layouts, I'll add up padding, not margin, of 20 SP. Oh, sorry, DP. And I'll get the space from all arounds. Sorry. And in linear layout, you don't have to specify the positions or something like that. It will be added up automatically. So I'm not getting any, means I'm not adding anything like that. So I'm getting it right over here. Now the next thing that I'm going to add, I want to add some view that will allow me to get some input from the user. Get some input from the user. I'm showing you one of that. That is text input layout. There is different variation. I'm currently using text input layout where I'm setting the width to be match parent but height to be wrap content. Within this text input layout, I have not self-closed yet. I'll be using text input edit text within this. Same to be match parent. And match parent, and I'm auto closing this particular field. So this is the one I will like to copy it and make her paste it again so that I can get two separate spaces for the input as my input boxes. And I will add up some margin vertically, means upside and lower side, not in an horizontal manner. So that's why I'll use layout underscore margin
टू बी ऑफ 20 dp. या एडिट टेक्स इज सेम एज द एडिट टेक्स, बट एडिट टेक्स में कुछ लिमिटेशंस है, कुछ लिमिटेड स्टाइलिंग इफेक्ट्स है. उससे ज्यादा अच्छा स्टाइलिंग इफेक्ट डालने के लिए आई एम यूजिंग द गूगल मटेरियल डिजाइन टेक्स्ट इनपुट लेआउट. शायद तुम पुराना एंड्रॉयड स्टूडियो यूज कर रहे हो, तो आई थिंक यू नीड टू इंस्टॉल इट एक्सप्लिसिटली. बट दोज हु आर यूजिंग द रिसेंट वर्जन और द वर्जन्स 4 एंड अबव, फॉर देम यू डोंट नीड टू इंस्टॉल इट, यू विल गेट इट ऑटोमेटिकली एम्बेडेड. इट्स बीन एडेड इन योर एंड्रॉयड स्टूडियो इटसेल्फ. So I want to show some features. That's why I'm using this particular thing. And this margin portion, I'm going to use it here also, like this. And ये जो users है, इसमें हम margin vertically of around 30 dp use करना चाहते हैं, or maybe 50, so that I can get a space like this. So this my scenario. I'm not adding anything, just slightly as design कर रहे. इसमें features ज़्यादा हम फिलहाल आज नहीं दिखा रहे. I'm repeatedly saying it. Now adding a button over here with again. मैच पेरेंट हाइट रैप कंटेंट. इधर हम मैच पेरेंट रख रहे, सी बटन का कलर भी उस हिसाब से आ रहे. टेक्स्ट डालेंगे लाइक साइन इन. इफ यू चेक इट आउट, टेक्स्ट इज अपियरिंग ऑल इन कैप्स. आई डोंट वॉन्ट ऑल थिंग्स टू बी कैप्स, सो टेक्स्ट all caps, putting it to be false so that it appears like this. But definitely I want to make it style some 24 sp, some styling effect dena chahte. So font family use karte idhar as roboto light italic, so that I can get it like this over here, and at the same time style to be bold, to make a bold effect. Chalo isme layout underscore margin lagate of 50 dp from all the spaces, so it is getting up to like this. सो एकदम सिंपल रख रहे, ज्यादा कुछ डिजाइन वगैरह नहीं कर रहे, सिर्फ एक इनपुट स्क्रीन के जैसा इस एक्टिविटी को हम डिजाइन किए. इन दोनों में डिजाइन करना बाकी है, इसमें भी डिजाइन करना बाकी है, अफेक्ट्स डालना बाकी है. अच्छा, ये थोड़ा कुछ मेरे को थोड़ा ज्यादा ही पतला लग रहा है, सो आई विल एड अ पैडिंग विद इन दिस ऑफ 20 dp, सो दैट नो कुछ ज्यादा ही हो गया, 10. No, it's okay. कुछ थोड़ा एलिवेशन डालेंगे ऑफ डिफॉल्ट एलिवेशन. चलो इतना डाल देते, अभी समझ में नहीं आएगा. एलिवेशन जब हम लोग एग्जीक्यूट करेंगे तब समझ में आएगा. जब तक तुम लोग करते हो तब तक लेट मी एग्जीक्यूट दिस ऐप एंड लेट मी शो यू हाउ दिस थिंग्स आर अपियरिंग. क्या हो रहे, कैसे दिख रहे फाइनल प्रोडक्ट. बस इतना ही, कुछ ज्यादा नहीं कर रहे फिलहाल के लिए. Thank you.
नो आई एम नॉट यूजिंग एनी लिनियर वेट एट्रीब्यूट विदाउट यूजिंग दैट ओनली यू विल गेट प्रॉपर डिजाइनिंग यू डोंट हैव टू यूज एनी वेट और समथिंग लाइक दैट सी दिस इज माई डिजाइन देखो जैसे हम इधर मिस किए हुए वैसे ही आ रहे राइट नाउ सेकेंड चेंज करना चाहते हैं इट्स ओके एवरीवन कोई हम यूज नहीं करेंगे वी शुड नॉट यूज एनी लेआउट वेट एट द मोमेंट बिकॉज आई डोंट वांट टू यूज इट इट्स ओके एवरीवन क्लियर आई एम गेटिंग दिस यूआई It's clickable. If I want to write it, it's writable also. Though that will not be any effect for me at the moment, but still it's writable. Both the fields are writable. Okay. Now, second change that I am going to show. हम ये action bar नहीं रखना चाहते हैं. नोटिफिकेशन बार जैसे दिख रहे वो दिखने दो एक्शन बार नहीं रखना चाहते दैट इज स्टेटस बार नहीं रखना चाहते सो हाउ टू रिमूव इट नाउ आई एम शोइंग फॉर दिस वन हाउ टू रिमूव दिस स्टेटस बार सो टू रिमूव द स्टेटस बार व्हाट आई विल डू आई विल गो बैक टू माय मैनिफेस्ट फाइल विद इन दिस मैनिफेस्ट फाइल चेक इट आउट You are having a section where the activity has been mentioned as main activity. Now, is activity ka theme change karna chahte? Kaisa theme? Theme aisa ho jisme status bar na ho, no action bar. So, I'm specifying it here. So via this, we are mentioning this, I can get a screen without any action bar. हम नहीं चाहते हर एक स्क्रीन में एक्शन बार ना रहे ऐसा नहीं चाहते हैं. बस इसी स्क्रीन में नहीं रहे वो हम चाहते हैं तो इसीलिए इस एक्टिविटी के अगेंस्ट में हम एक थीम सेट कर रहे हैं ना कि प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में जो थीम है उसको वैसे ही रहने दे रहे बस इस एक्टिविटी के अगेंस्ट में एक मतलब हम ये एक थीम डाल रहे हैं ओके सो आई एम गेटिंग दिस थिंग लाइक दिस ओके सो एक काम करते हैं हम ऐसा नहीं चाहते लेट्स डू समथिंग लेट्स क्रिएट अप अ स्टाइल चलो एक स्टाइल क्रिएट करते हैं विथ नो एक्शन बार Let's copy this entire portion and paste it again. इधर थीम का नाम दे देते हैं नो सॉरी नो एक्शन नो एक्शन एक्शन बार लिखते हैं नो एक्शन बार और इधर डार्क नाइट मटेरियल डॉट नो एक्शन बार इधर हम चेंज कर देंगे थीम को CIT एप थीम डॉट नो एक्शन बार सेम थिंग हम ये चीज को इधर कॉपी करके हम डार्क थीम में भी हम ये चीज मेंशन कर देते हैं ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो थीम कैसा भी हो हम लोग के फोन का उस हिसाब से अडेप्ट हो जाए सो हम किसको रीइंस्टॉल करेंगे ताकि मेरा डिजाइन सही सही दिखे जैसे आ रहा था पहले वैसे ही आए
बट विदाउट एनी एक्शन पार्ट टू इट. So fine, no more action bar I'm getting, but वो जो पहले का जैसे कलर जो सब मेंशन किया है उस हिसाब से देखो सारा कुछ मिल रहा है. Understood how we can remove the status bar if required. सो ये जो प्रोजेक्ट है आज इतना दिखाए जो कंप्लीट नहीं किए है डू कंप्लीट दिस प्रोजेक्ट. आई विल शेयर द रिकॉर्डिंग बाय इवनिंग. बाय इवनिंग आई एम गोइंग टू शेयर द रिकॉर्डिंग सो ताकि तुम लोग रिकॉर्डिंग देखकर कंप्लीट कर सको अगर कंप्लीट नहीं हुए है तो. ये डिजाइन हम लोग फिर मंडे कंटिन्यू करेंगे इस पर. फिर हम लोग मंडे कंटिन्यू करेंगे. कलर परसों दूसरा कुछ कंप्लीट होगा दूसरा कुछ किया जाएगा. सो हम धीरे धीरे इस प्रोजेक्ट को करेंगे जिसमें हम डेटाबेस इम्प्लीमेंटेशन भी दिखाएंगे. सो कीप दिस प्रोजेक्ट सेफ एंड कंप्लीट अप टू डेट. आई रिपीट कीप दिस प्रोजेक्ट कंप्लीट एंड अप टू डेट. And don't miss out any of the steps I have made in this project. It might affect in completion this project in later stage. So with this note, I will like to end up today's session.